मैं कायस्थ कुल उद्भव मेरे पुरखों ने इतना ढाला। मैं कायस्थ कुल उद्भव मेरे पुरखों ने इतना ढाला। मेरे तन के लहू में है 75% हाला। पुश्तैनी अधिकार मुझे है मदिरालय के आंगन पर। मेरे दादा परदादों के हाथ बिकी थी मधुशाला। मेरे दादा परदादों के हाथ बिकी थी मधुशाला। जी हाँ, बच्चन साहब की यह कविता जो मधुशाला बहुत ही फेमस हुई है, उसकी कुछ पंक्तियाँ हैं जो इसलिए उन्होंने लिखी थी क्योंकि उन्हें कहा गया था कि आप कभी मदिरालय गए नहीं, आपने कभी शराब नहीं पी, फिर भी आप इतना अच्छा मधुशाला कैसे लिखते थे? या मधुशाला की व्याख्या आप इतने अच्छे ढंग से कैसे करते हैं? तब वो कहते हैं कि मैं कायस्थ कुल उद्भव, मेरे पुरखों ने इतना ढाला, मतलब मैं कायस्थ कुल का उत्पन्न हूँ, मेरे पुरखों ने इतना ढाला। मेरे तन के लहू में है 75% हाला। पुश्तैनी अधिकार मुझे है मदिरालय के आंगन पर। पुश्तैनी अधिकार मुझे है मदिरालय के आंगन पर। मेरे दादों परदादों के हाथ बिकी थी मधुशाला। मेरे दादों परदादों के हाथ बिकी थी मधुशाला। और जैसे-जैसे मधुशाला पुस्तक बिकती गई ना, जैसे-जैसे वो अधिक माँग बढ़ती गई, जैसे-जैसे उनके जो है सो खरीदार बढ़ते गए या पढ़ने वाले बढ़ते गए, तब यह नशीली होती चली गई। तब उन्होंने लिखा था कि बहुतों के सिर 4 दिनों तक चढ़कर उतर गई हाला, बहुतों के हाथों में 2 दिन छलक-छलक रीता प्याला, पर बढ़ती तासीर सुरा की 7 समय के इससे ही और पुरानी होकर और नशीली मधुशाला, और पुरानी होकर मेरी और नशीली मधुशाला। मतलब जितनी पुरानी होती गई मेरी मधुशाला उतनी ही नशीली होती गई। तो और पुरानी होकर मेरी और नशीली मधुशाला। और अंत में उन्होंने एक रुबाई लिखी थी पुत्र और संतान के प्रेम के बारे में, कि जिस तरीके से पुत्र और संतान तक का भावना केंद्रित होता है और प्राण प्रिय कहते हैं, तो कहते हैं पितृपक्ष में पुत्र उठाना अर्ध न कर में पर प्याला, बैठ कहीं पर जाना गंगा सागर में भर कर हाला। पितृपक्ष में पुत्र उठाना अर्ध न कर में पर प्याला, अर्घ मत देना लेकिन प्याला लेकर के आना, और बैठ कहीं पर जाना गंगा सागर में भर कर हाला। किसी जगह की मीठी भींगे तृप्ति मुझे मिल जाएगी, तर्पण अर्पण करना मुझको पढ़ पढ़ करके मधुशाला। तर्पण अर्पण करना मुझको पढ़ पढ़ करके मधुशाला। तर्पयामी समर्पयामी मत करना, मधुशाला पढ़ करके तर्पण अर्पण करना। नमस्कार, मैं आशुतोष सिन्हा स्वागत करता हूँ आपका मधुशाला के इन रुबाइयों पर, और इस पर हम लोग चर्चा करेंगे आज। जो ये पुस्तक है बहुत ही फेमस है और आज 31 से आगे बढ़ेंगे। लिखते हैं वो कि तारक मणियों से सज्जित न बन जाए मधु का प्याला, सीधा भर करके भर दी जाए उसमें सागर जल हाला। मत समिरन साकी बनकर अधरों पर छलका जाए, फैले हो तो विश्व सागर से विश्व बने यह मधुशाला। अधरों पर हो कोई भी रस जिह्वा पर लगती हाला, अधरों पर हो कोई भी रस जिह्वा पर लगती हाला। भाजन हो कोई हाथों में लगता रखा है प्याला, भाजन हो कोई हाथों में लगता रखा है प्याला। हर सूरत साकी की सूरत में परिवर्तित हो जाए, हर सूरत साकी की सूरत में परिवर्तित हो जाए। आँखों के आगे जो कुछ भी आँखों में है मधुशाला, आँखों के आगे जो कुछ भी आँखों में है मधुशाला। पौधे आज बने हैं साकी ले ले फूलों का प्याला, भरी हुई है जिनके अंदर परिमल मधु सुरभित हाला। मांग मांग कर भ्रमरों के दल रस की मदिरा पीते हैं, मांग मांग के भ्रमरों के दल रस की मदिरा पीते हैं। झूम झपक मद झंपित होते उपवन क्या है मधुशाला। अगली कड़ी है प्रति रसाल तरुसाकी सा है प्रति मंजरिका है प्याला, छलक रही है जिसके बाहर मादक सौरभ की हाला। छक जिसको मतवाली कोयल कूक रही डाली डाली, छक जिसको मतवाली कोयल कूक रही डाली डाली। हर मधु ऋतु में अमराई में जगुरती है मधुशाला। मंद झकोरों के प्यालों में मधु ऋतु सौरभ की हाला। भर भर कर अनिल पिलाता पनकर मधु मद मत बाला। हरे हरे नव पल्लव तरुवन नूतन डाले वल्लरियाँ, हरे हरे नव पल्लव तरुवन नूतन डाले वल्लरियाँ। छक छक झुक झुक झुम रही हैं मधुबन में है मधुशाला, छक छक झुम झुम झूम रही है मधुबन में है मधुशाला।
मधुशाला की इन पंक्तियों पर हम लोग बात लगातार करते रहेंगे। आगे वो लिखते हैं कि साकी बन आती है प्रातः जब अरुणा उत्साह वाला। क्योंकि हरिवंश राय बच्चन की इन पंक्तियों के साथ साथ मुझे याद आता है कि वो एक छोटी सी कविता लिखे थे कि आ रही है कवि की सवारी। और एक उन्होंने कविता लिखा था, उन कविताओं पर भी चर्चा हम लोग करेंगे कि उनकी कविताओं के माध्यम से आपको सीखने को मिलता है जो बीत गई सो बात गई, है ना। वो कहते थे कि जीवन में एक सितारा था, माना वह बेहद प्यारा था, वह टूट गया तो टूट गया, अंबर के आनंद को देखो, कितने इसके प्यारे छूटे, कितने इसके तारे छूटे, जो टूट गए फिर कहाँ मिले, जो बीत गई सो बात। तो इन पर चर्चाएं लगातार जारी रहेंगी, बने रहें हमारे साथ। कल मिलेंगे फिर एक नई कविता के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।